और मेरे नबी ने फरमाया एक एक मर्द औरत से अल्लाह नाम लेकर पूछेगा क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है। फिर अल्लाह ताला कहेंगे तुम्हें जन्नत से बड़ी चीज दे दूं? कहेंगे या अल्लाह जन्नत से बड़ी क्या हो सकती? कहा जाओ मैं राजी हो गया, अब कभी नाराज नहीं हूँ। तो जन्नती क्या कहेंगे, या अल्लाह वेंडा में हमें नमाजें तो पढ़ी पर टक्करें ही मारी, हमें पता ही नहीं था तू इतना खूबसूरत है, आज इजाजत तो दे कि हम एक सजदा तुझे देख के करें, एक सजदा, पूरे 2 रकात नहीं, एक सजदा तुम्हें देख के करें। तो अल्लाह फरमाएंगे तुम दुनिया में मेरे बंदे थे, मैं तुम्हारा रब था, तुम्हारे ज़िम्मे मेरी इबादत थी, अब तुम मेरे मेहमान हो। मेरा रब कहेगा मैं मेज़बान हूँ, तुम मेहमान हो, जाओ खाओ पियो मौज करो।